अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। इंशाल्लाह आज का वीडियो है क्या ये स्टार्ट नहीं हो रहा है, इसको चेक करेंगे, देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। देखें, पहले ब्रेक दबा के फिर सेल्फ मारेंगे। देखें, बैटरी चेक कर लेते हैं पहले। देखिए टिक करके बंद हो रहा है, स्टार्ट नहीं हो रहा है। और एक बार ट्राई करते हैं। देखें, नहीं हो रहा। स्विच ऑफ कर देते हैं, पहले चेक करेंगे बैटरी। ये देखिए, मल्टीमीटर को 20 वोल्ट पे रख देते हैं। देखते हैं 12 से ऊपर होना चाहिए। अभी इसको देखते हैं कितना पावर बता रहा है। ये देखिए 10, 50, 52 ऐसे बता रहा है। अभी इस ट्रक लगा के स्टार्ट कर देते हैं। देखिए दूसरा बैटरी से जंप लगा दिया हूँ। अभी स्टार्ट करके चेक करेंगे। देखिए गाड़ी स्टार्ट हो गया है। अभी बैटरी चार्जिंग कर रहा है कि नहीं है वो पहले चेक करेंगे। मैं इस तरह कटा दिया हूँ। तेरह से ऊपर रहना चाहिए। अभी गैस स्टार्ट में 13-14 पे रहना चाहिए, ज़्यादा नहीं जाना चाहिए। देखिए 13 से ऊपर है, 14 सही है। चार्जिंग सही है, डेढ़ में चार्ज सही कर रहा है बैटरी को। अभी थोड़ा रेस देख के फिर बंद करके फिर चेक करते हैं स्टार्ट हो रहा है कि नहीं, ये देखते हैं। देखिए लाइट सब सही है। अभी इसका देखते हैं पंखा घूम रहा है कि नहीं है सामने। देखिए सब सही है, बेल्ट भी सब सही घूम रहा है। अभी इसको बंद करके फिर स्टार्ट कर देते हैं, देखते हैं स्टार्ट हो रहा है कि नहीं है। देखिए अभी बंद कर दिया हूँ, तो स्टार्ट करके देखते हैं। देखिए स्टार्ट हो गया है, बैटरी अभी चार्ज हो गया। अभी चेक करते हैं बैटरी किस वजह से डाउन हो गया है। कभी भी इंजन स्टॉप बटन दबाने से पहले एसी बटन सब ऑफ कर देना चाहिए। एसी का ऑफ करना चाहिए, बाद में इसको बंद करना चाहिए। अभी देखो डायरेक्ट बंद कर देता हूँ, या आपको दिखाने के लिए ऐसा करने से क्या होता है। देखें अभी दिखाता हूँ। देखें बैटरी किस लिए डाउन हो रहा था। देखें गाड़ी ऑफ है, लेकिन पंखा देखिए पंखा आलतुल चल रहा है। देखिए इधर लाइट सब ऑफ है, लेकिन इसको अभी बंद कर देता हूँ।
अभी एसी का बटन ऑफ कर दिया हूँ, अभी देखिए अभी बंद हो गया है। देखिए आदमी लोग डायरेक्ट बंद कर रहा था, पहले इसको ऑफ कर लेना चाहिए। एसी सब एसी बंद करके फिर यहाँ ऑफ करना चाहिए, इसलिए बैटरी डेड हो रहा था। इंशाल्लाह आज का वीडियो इतना ही है। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर, लेकर शेयर कर। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम।